न जाने कितने प्लानिंग्स के बाद एक माँ बाप अपने बच्चे को जन्म देते हैं, उनको प्यार देते हैं, उनको जान से ज्यादा मानते हैं, पर कुछ लोगों की लापरवाही की वजह से वो माँ बाप अपने बच्चों को खो देते हैं। अभी हाल ही में मध्य प्रदेश और राजस्थान से 10 बच्चों का मौत का कारण एक कफ सिरप बना है। चलिए पूरा मैटर समझते हैं। तमिलनाडु ड्रग कंट्रोल डिपार्टमेंट ने कोल्ड्रिफ नाम के कफ सिरप का सैंपल टेस्ट किया और शॉकिंगली उन्होंने पाया कि डाई इथिलीन ग्लाइकोल परमिसिबल क्वांटिटी से ज्यादा मौजूद था। अब ये डीईजी क्या है? ये एक टॉक्सिक केमिकल है जो किडनी और लीवर को सीवियर डैमेज करता है। इसलिए गवर्नमेंट ने अभी टोटल 6 राज्य में फार्मेसी कंपनी की इंस्पेक्शन स्टार्ट कर दी है और मध्य प्रदेश और केरला में कोल्ड्रिफ सिरप का सेल और डिस्ट्रीब्यूशन पर बैन भी लगा दिया है। फिलहाल ये सिर्फ एक कफ सिरप की कहानी नहीं, ये क्वालिटी कंट्रोल और पब्लिक हेल्थ सेफ्टी का इशू है। अगर आपके घर में भी कोई कफ सिरप यूज करता है तो डॉक्टर के बिना प्रिस्क्रिप्शन के मत लें और कोल्ड्रिफ या सिमिलर सिरप आपके घर के आसपास रखा है तो तुरंत चेक करें।